हम अपना थंब यही रख देंगे, ठीक। नेक को अपोजिट साइड घुमाएं, तो जैसे हम अपोजिट साइड घुमाएंगे, ये जो इधर बाहर निकला हुआ था, हेड को घुमाएंगे तो अपने आप ये न्यूट्रल पोजीशन में आएगा। उसके बाद हम थ्रस्ट दे देंगे। साहू जी देखिए, ये ऐसे टिल्टेड है, यहाँ पेन स्वेलिंग टेंडरनेस आ रहा है, इससे लॉक किया इसको, नेक को अपोजिट साइड घुमाया, जिधर थंब था उसके अपोजिट, जैसे घुमाएंगे न्यूट्रल पोजीशन में आएगा, थ्रस्ट दे देंगे। कॉम्प्रेस जिधर रहेगा उधर ही तो